अस्सलाम वालेकुम। तो आज ये भैर नज़र आ रहा है। तो ये हो रहा था आज स्नो स्टॉर्म था सुबह सुबह। तो ये रिकॉर्ड कर रही थी मेरी मम्मा। तो ये फ्रंट से साइड पे गाड़ी नज़र आ रही है जहाँ वो स्टक हुई हुई है स्नो के अंदर। इतनी भारी स्नो हुई थी और काफ़ी देर लगी उसको निकलने के लिए। सब लोगों की गाड़ी अटकी हुई है उनकी पार्किंग लॉट में, क्योंकि तो ये हमारा बैकयार्ड है और बहुत ज़्यादा स्नो हो रही है यहाँ। तो वो भी भर गया हमारा बैकयार्ड स्नो से, और वो भी थोड़ा सा हमारा स्टोरेज भी ऊपर से उस पर भी स्नो है। तो ये सारा नज़र आ रहा है बाहर से, बहुत प्यारा लग रहा है। अगर आप देखें इस फर्स्ट पर्सन से व्यू से बहुत प्यारा लग रहा है। और बाहर जाने का बहुत दिल चाह रहा था, लेकिन ठंड बहुत थी। तो ये नज़र आ रहा है और स्नो बहुत प्यारा लग रहा है। अगर आप कनाडा में रहते हैं, आप जानते होंगे कि वेदर क्या होता है, कैसे होता है ऐसे यहाँ, और कि गाड़ी क्या मसला होता है जब अटक जाती हैं वो रोड पे। तो वो पता भी नहीं लगा रोड कहाँ था, और क्योंकि सारा स्नो भरा हुआ था, तो पता ही नहीं लगा कि कहाँ था रोड था और कहाँ सा साइड वॉक था। लेकिन बाद में साफ़ कर लिया आज कुछ देर बाद। सब लोग नहीं पा रहे यहाँ, लेकिन ये साइड स्नो हो रही है और नज़र नहीं आ रही क्योंकि नेट खड़ा है सामने। इस साइड से सही तरह से नज़र आ रहा है। अब तो रुक गई थी स्नो। और ये भी हमारे दरवाज़ा से नज़र आ रहा है, हमारे डोरबेल से। हमारे पास वो सिक्योरिटी कैमरा खड़ा हुआ है हमारे डोरबेल पे, तो वो इंटरकॉम की तरह, इट्स इंटरकॉम। सो इस पर नज़र आ रहा है। मेरे बाबा साफ़ कर रहे हैं स्नो को यहाँ। तो बहुत सारा अभी भी स्नो बहुत सारा खड़ा हुआ है। अभी भी मेरे बाबा साफ़ कर रहे हैं। फिर अभी रात हुई हुई है, लेकिन बाबा अभी भी साफ़ कर रहे हैं इनको। तो